अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं क्रिकेट विद कमर ज़मान। आपको ताज़ा तरीन अपडेट देते हैं फ्लोरिडा की। यहाँ का मौसम बहुत ही ख़राब चल रहा है और साथ ही साथ पाकिस्तान की किस्मत भी बहुत ख़राब चल रही है। अभी फ्लोरिडा का वेदर जिस हिसाब से चल रहा है उस हिसाब से मैच होना मुमकिन नहीं है। फ्लोरिडा के लोकल टाइम के मुताबिक मैच 10:30 बजे शुरू होना है और 50% बारिश के इम्कानात बताए गए हैं, जो कि कल रात 90% बताए गए थे और कुदरत इन पर मेहरबान हुई और ये 50% तक आ गए। मुझे उम्मीद है कि अगर कुदरत इन पर और मेहरबान हो गई तो मैच होगा, और अगर मैच हुआ यूएसए जीत गया, यूएसए अगर हार जाती है आयरलैंड से, क्योंकि आज का मैच पाकिस्तान के लिए बहुत ज़रूरी होना है। ये मैच डू और डाई है। इससे इन पाकिस्तान की किस्मत का फैसला होना है कि ये सुपर 8 के लिए जा सकेगी या नहीं। अगर मानो मैच हो भी गया, यूएसए मैच हार जाती है, तो फिर पाकिस्तानी टीम को सुपर 8 के लिए कोई नहीं रोक सकता। अगर वेदर फोरकास्ट की इतला के मुताबिक जिस तरह बारिश लगी हुई है, अभी बारिश रुक गई है। सुबह के 6 बजे है, उधर मैच शुरू होना है 10-10:30 बजे। 7 बजे भी बारिश नहीं है, 8 बजे बारिश के इम्कानात हैं 40%। अगर कुदरत ने किस्मत ने इसका दिया साथ पाकिस्तान का, तो मैच जरूर शुरू होगा। अगर किस्मत ना मेहरबान हुई तो पाकिस्तान बगैर खेले वर्ल्ड कप से बाहर आ जाएगा और पाकिस्तान को भारी पड़ जाएगा यूएसए से हारना और इंडिया से हारना। अगर मानो मैच किसी सूरत हो गया, हम भी दुआ करते हैं कि अल्लाह पाक इन पर मेहरबान हो जाए और ये मैच शुरू हो जाए। अगर आज यूएसए मैच हार गई और आयरलैंड जीत गई, फिर जो परसों वाला मैच है उसमें बारिश के इम्कानात इतने नहीं हैं और समझो कि हम वो मैच जीते और हमें सुपर 8 के लिए कोई भी चीज़ रोक नहीं सकती। इसी पर पाकिस्तान की किस्मत डिसाइड होनी है और ये मैच होना ज़रूरी है।